हे एवरीवन, गेमर्स एंड स्ट्रीमर्स एंड एवरीवन एल्स, वेलकम टू माय चैनल। और आखिरकार शायद आपके पेरेंट्स आपके ऊपर बेकार का खर्चा करने के लिए तैयार हो ही गए हैं, तभी 1,20,000 रुपये वाली बिल्ड की वीडियो देख रहे हो। नहीं हुए हैं तो रोते हुए देख रहे हो, क्योंकि देखने के सिवा कुछ कर नहीं सकते हो तुम। कोई नहीं, अपना टाइम भी आएगा, तुम्हारा टाइम भी आएगा। एक तो है ना, मैं हूँ महा आलसी। मेरे को, मैं अपने चैनल पर ये वाली बिल्ड वगैरह वाली वीडियोस बनाना नहीं चाहता था। एक तो रिसर्च बहुत ज़्यादा लगती है, दूसरा हर दूसरे दिन नई चीज़ आ जाती है, नए प्राइजेस आ जाते हैं, तो हमारा जो जो भी प्राइस हम बताते हैं यहाँ पे, वो सारा का सारा जो होता है कुछ हद तक वेस्ट हो जाता है। क्योंकि हमने यहाँ पर बताई चीज़ 2,000 की, कल वो हो गई 1,500 की, या फिर हो गई 3,500 रुपये की। उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। लेकिन आई फिगर्ड कि ज़्यादा फ़र्क होता नहीं है, किसी चीज़ का प्राइस बढ़ता है तो किसी चीज़ का घटता भी है। और 2019 में पीसी बिल्डिंग के वीडियोस आ भी बहुत कम रहे हैं इंडिया के हिसाब से। तो हेयर आई एम, ये है मेरी तरफ से एक पीसी बिल्ड। अगर तुम्हें लगता है इसमें इम्प्रूवमेंट हो सकती है तो कमेंट्स में लिखना, बताना। मैंने पर्सनली AMD बिल्ड की है, इंटेल की बना सकते हो, तुम्हें लगता है इंटेल की बेहतर हो सकती है तो इंटेल की बता दो। इंटेल के प्रोसेसर के प्राइसेस इस समय बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं, तो मेरा रीज़न ये है कि मैंने इंटेल के प्रोसेसर चूज़ नहीं किया है। क्योंकि अभी तुम महंगी चीज़ ले लो, फिर 2 महीने 4 महीने बाद जाकर देखो कि उसका प्राइस बिल्कुल घटा पड़ा है। थोड़ा सा दर्द तो होता है ना भाई दिल में। तो मैंने AMD के प्रोसेसर्स चूज़ किए हैं। आपको अगर लगता है इससे बेहतरीन बिल्ड हो सकती है तो प्लीज़ कमेंट्स में लिखो, व्यूअर कोई आके देखेगा तो उसकी मदद ही हो जाएगी। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मदरबोर्ड से। हमने यूज़ किया है Asus ROG Strix X470F गेमिंग। Asus की तरफ से X470 आर्किटेक्चर में ये सबसे बेस्ट मदरबोर्ड है। 19,000 रुपये की कीमत पर आपको ये मिलता है। मैं आपको इन सारी चीज़ों के लिंक दे दूंगा। मैं फ़िलहाल MD कंप्यूटर्स की साइट यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन ऑफलाइन भी जाओगे तो लगभग लगभग यही रेट आपको मिलेंगे। जो रेट्स मैं अभी बता रहा हूँ बाय द वे, वो जो मैंने वीडियो बनाई है उस समय के हिसाब से है। बाय डे भी रेट्स चेंज होते हैं, तो कमेंट में नीचे आके ये मत लिखना कि भाई जो है तूने रेट गलत बता दिए। तो मदरबोर्ड पर थे हम, हट गए। तो मदरबोर्ड पे 4 डिम स्लॉट्स हैं, यानी कि 4 रैम स्टिक्स लग सकती है। 64 GB तक की, यानी कि 16 GB की 4 रैम्स को ये सपोर्ट करेगा। 3400 MHz तक की रैम को ये सपोर्ट करता है, ठीक है। उसके अलावा सिर्फ AMD के प्रोसेसर इस पर काम करेंगे। पता नहीं मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी जिन लोगों को नहीं पता है, सिर्फ AMD के सेकंड जनरेशन के प्रोसेसर ही इस पर काम करेंगे। इंटेल के प्रोसेसर इस पर काम नहीं करेंगे। AMD की 3-वे क्रॉस फायर और NVIDIA की SLI दोनों को ये सपोर्ट करता है। इसमें एक M.2 सॉकेट है। फिलहाल जो ये बिल्ड हम बना रहे हैं उसमें मैं M.2 सॉकेट का यूज़ नहीं करने वाला हूँ, लेकिन ऑब्वियसली आप जब बनवाने जाओगे या करोगे तो आपके ऊपर चॉइस होगी, आपके पास चॉइस होगी। जो भी आप बनवाना चाहो आप उस हिसाब से बनवा सकते हो। उसके अलावा RGB गुडनेस, ऑरा सिंक के सपोर्ट के साथ आता है ये, तो RGB के बारे में आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भैया आज की डेट में गेमिंग होती है RGB से। RGB इम्पॉर्टेंट है, RGB के बिना गेमिंग नहीं होती है। इस मदरबोर्ड का IO पोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, मतलब सारे के सारे 3.0 के पोर्ट्स हैं। टाइप C का पोर्ट भी है, और उसके ऊपर से HDMI और डिस्प्ले पोर्ट मदरबोर्ड पर ही दे रखा है। सभी मदरबोर्ड्स में HDMI पोर्ट तो होता है, लेकिन डिस्प्ले पोर्ट नहीं होता है। ऑन बोर्ड डिस्प्ले पोर्ट के कई फ़ायदे होते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने 144 हर्ट्ज़ का अगर मॉनिटर ख़रीदा है, तो अगर आपको बायोस में घुसना है तो मदरबोर्ड के डिस्प्ले पोर्ट में आपको अपनी डिस्प्ले केबल लगानी पड़ेगी। अगर ग्राफिक कार्ड के डिस्प्ले पोर्ट में आपने लगाई हुई है तो कभी कभी कुछ कुछ केसेस में ऐसा होता है कि आपका जो शुरुआत का मदरबोर्ड का जो पेज है ना, वो ही नहीं आता है। जो F2 या डिलीट दबाने वाला जो पेज होता है वो आता ही नहीं है, सीधे आपके विंडोज़ में घुसती है। ये नए अपडेट्स के बाद ऐसा हुआ है। अगर बायोस आपका अपडेटेड आता है और ये सब होता है तो जो है कुछ केसेस में ऐसा होता है। तो आपको अपने डिस्प्ले केबल को या HDMI केबल को भी मदरबोर्ड में ही लगाना पड़ेगा अगर बायोस पे घुसना है तो ये भी एक फीचर ही कह लो, मैं इसे फीचर समझता हूँ। ATX फॉर्म फैक्टर के साथ आता है, तो किसी भी मिड टावर केस में ये फिट हो जाएगा। ज़्यादातर मिड टावर केसेस में ये फिट हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं प्रोसेसर की। तो इस बिल्ड में, आज की बिल्ड में हमने यूज़ किया है AMD Ryzen 2600X। तो 6 कोर्स 12 थ्रेड्स के साथ ये प्रोसेसर आता है। 3.6 गीगाहर्ट्ज़ की इसकी बेस क्लॉक है, 4.2 गीगाहर्ट्ज़ की इसकी बूस्ट क्लॉक है।
और 3 साल की वारंटी है। उसके अलावा AMD के प्रोसेसर की जो खास बात मेरे को लगती है, राइजन के प्रोसेसर्स की टू बी एग्जैक्ट, जो इनका स्टॉक कूलर है ना, वो अच्छा है, वो काफ़ी अच्छा स्टॉक कूलर है। तो मतलब आपकी कम से कम कूलिंग के लिए आपके पैसे बच जाते हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छी कूलिंग है इनकी। और मतलब अगर आप इनको ओवरक्लॉक भी कर दें तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, कम से कम आपका PC फर्नेस नहीं बनेगा और पैसे बचेंगे वो अलग। हम बात कर लेते हैं गेमिंग PC के हार्ट की, यानी कि ग्राफिक कार्ड की। तो इस वाली बिल्ड के लिए हमने चूज़ किया है एसूस का GeForce GTX 1660 Ti, एनवीडिया की नई GDDR6 VRAM के साथ। बिल्कुल नया ग्राफिक कार्ड है, बहुत ही बेहतरीन ग्राफिक कार्ड है। 6 GB इसके अंदर VRAM है। ये कार्ड आपको 1060 के प्राइस पर 1070 या 1070 Ti जितनी भी परफॉर्मेंस कुछ गेम्स में दे देगा। प्रोडक्शन के हिसाब से भी लाजवाब कार्ड है ये। अगर आज की डेट में आप 1 लाख रुपए का PC बनवाने जा रहे हो तो इससे बेहतरीन चॉइस आपको ग्राफिक कार्ड में मिल ही नहीं सकती। रही बात प्राइस की, तो इस प्राइस पर अभी अगर आप 5-6 महीने पहले, 6-7 महीने पहले देख लेते तो 1060 बिक रहा था। अब क्योंकि सस्ते हो गए हैं, क्योंकि नई चीज़ भी आ गई है, नई मार्केट में नए ग्राफिक कार्ड्स आए हैं, उसकी वजह से भी सस्ते हुए हैं। और माइनिंग वगैरह भी कम हुई है, उस वजह से भी सस्ते हुए हैं। और ऑल इन ऑल देखा जाए तो इस समय ग्राफिक कार्ड के प्राइस, जो मिड रेंज के ग्राफिक कार्ड्स हैं, उनके प्राइस गिरे ही हुए हैं। 1060 है, 1070 है, 1660 है। RX 580 तो मेरे खुद के छोटे भाई ने 24-25 हज़ार में ख़रीदा था और वो 12-13 हज़ार का हो रहा है। वो बेचारा सर पकड़ के रो रहा है कि ये हुआ क्या। तो मिड रेंज के जितने भी ग्राफिक कार्ड हैं उनके प्राइस इस समय बहुत गिरे पड़े हैं। तो बेस्ट टाइम है ये ग्राफिक कार्ड्स खरीदने के लिए, क्योंकि जो हायर रेंज के हैं, 2080 हो गया, 2080 Ti हो गया, उनके प्राइस पहले से इतने ज़्यादा हैं कि उनमें 10-20-15-20 हज़ार रुपये गिर भी जाएं तो भी फ़र्क नहीं पड़ता। 2080 Ti 1,20,000 रुपये का है, उसमें 20 हज़ार गिर गए, लाख रुपए थोड़ी ना हमारे पास ग्राफिक कार्ड पे खर्च करने के लिए है। वही 2080 की भी वही हाल है, हमारे पास थोड़ी ना 60 हज़ार रुपये खर्च करने के लिए, अगर 80 हज़ार में से 20 हज़ार गिर भी जाए तो। लेकिन मिड रेंज के ग्राफिक कार्ड्स में जब 20 हज़ार रुपये गिरते हैं, 12 हज़ार रुपये गिरते हैं, 15 हज़ार रुपये गिरते हैं, तो बहुत बड़ा फ़र्क लगता है। RX 580 का प्राइस आधा हुआ पड़ा है। तो बेस्ट टाइम है मिड रेंज के ग्राफिक कार्ड्स खरीदने का। 2 आपको HDMI पोर्ट मिलते हैं, एक डिस्प्ले पोर्ट मिलता है और एक DVI पोर्ट भी मिलता है, अगर 1990 में तुम रह रहे हो तो। लेकिन चलो, कंपनी ने दिया है तो यूज़ तो होगा ही, कहीं ना कहीं तो यूज़ होता ही होगा। एसूस के 1660 Ti का बेस क्लॉक है 1500 मेगाहर्ट्ज़ और OC मोड में ये 1530 मेगाहर्ट्ज़ तक पहुंच जाता है। काफ़ी इंप्रूवमेंट, मतलब 5 से 6 फ्रेम्स की इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। 30 हज़ार रुपये में आपको ये ग्राफिक कार्ड पड़ेगा, प्लस माइनस 1-2 कर लो, क्योंकि वही है, चेंज होता रहता है प्राइस। और आपका जो प्रोसेसर है वो आपको 19 हज़ार रुपये या 20 हज़ार रुपये के बीच में पड़ेगा। तो इन दोनों के प्राइस ये रहेंगे। अब आ जाते हैं रैम पर। तो मैंने आप लोगों को बोला था कि ग्राफिक कार्ड खरीदने के लिए सबसे बेस्ट टाइम ये है। रैम खरीदने के लिए उससे भी बेहतरीन टाइम है। G-Skill की ट्राइडेंट Z 16 GB 3000 मेगाहर्ट्ज़ इस समय आपको 11 से 12 हज़ार रुपये में मिल जाएगी। 8 GB की 2 स्टिक्स। मैंने पर्सनली खुद ये 16-16 हज़ार में बिकती हुई देखी हैं। 4,000-5,000 रुपये अगर इसमें कम मिल रहे हैं इस समय, तो बहुत तगड़ा प्राइस ड्रॉप है, बेहतरीन डील है। अभी की अभी अगर PC नहीं भी बनवा रहे हो और अगर रैम तुम्हें चाहिए, तो अभी रैम अपग्रेड करने का सबसे बेस्ट टाइम है। रैम के रेट बहुत गिरे पड़े हैं, और सिर्फ ट्राइडेंट Z के ही नहीं, किसी के भी। कॉर्सेयर की रैम के रेट भी गिरे हुए हैं, ठीक है। और नॉर्मल जो RGB के बिना भी होती है, उन रैम्स के रेट भी इस समय बहुत नीचे हैं। G-Skill की ट्राइडेंट Z Aura Sync के सपोर्ट के साथ आती हैं, तो आपको कोई भी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है। खुद के Aura Sync जो आपका मदरबोर्ड के साथ आएगा, उसी से आप इसकी RGB को भी सिंक कर सकते हो। तो एक अलग एस्थेटिक मिलता है, सुंदर लगती है चीज़। और मदरबोर्ड में 4 डिम स्लॉट्स हैं, तो मतलब आगे चल के आप रैम अपग्रेड भी कर सकते हो, मतलब उसमें और रैम डालनी हो तो वो भी हो सकता है। तो मदरबोर्ड तो हमारा कवर हो गया। अब इसे किसी चीज़ से पावर तो दोगे। तो पावर सप्लाई के लिए इस बिल्ड में हमने चूज़ की है कॉर्सेयर की RM750X 80+ गोल्ड स्टैंडर्ड के साथ। बेहतरीन और ओवरकिल पावर सप्लाई है ये। इतनी पावर की तो हमें ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इस PC में, लेकिन फिर भी मोर नेवर हर्ट्स।
और वैसे भी आगे चल के कुछ इम्प्रूवमेंट करनी हो और रैम लगानी हो, दूसरा ग्राफिक कार्ड लगाना हो, क्यों ही लगाओगे वैसे तो मुझे समझ नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी लगाना हो या कुछ RGB लाइटें वगैरह आगे लगानी हो, कुछ भी करनी हो तो सफिशेंट पावर रखो। फैंस आगे चल के आप मोस्ट प्रोबेबली इसमें कैबिनेट में ऐड करोगे तो मोर नेवर हर्ट्स। ज़्यादा पावर हो, कम होगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ज़्यादा पावर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 80+ गोल्ड स्टैंडर्ड का मतलब ये है कि पावर सेविंग बहुत अच्छी है, यानी कि वेस्ट पावर कम से कम होगी इसमें। 80+ गोल्ड, ब्रॉन्ज, सिल्वर और प्लैटिनम का मतलब यही होता है। प्लैटिनम सबसे बेस्ट होती है, गोल्ड उससे सेकंड नंबर पर होती है। प्लैटिनम मिलनी मुश्किल भी बहुत होती है और महंगी भी बहुत होती है, तो गोल्ड बेस्ट चॉइस ऑफ पावर सप्लाई मानी जाती है। ऊपर से ये कॉर्सर है, उसके ऊपर ये मॉड्यूलर है, यानी कि जितनी तारें तुम्हें यूज़ करनी है उतनी करो, उसके अलावा बाकी की डब्बे में रखो। आपकी तारें फैल ही नहीं रहेंगी आपके कैबिनेट में, तो वो भी एक कॉम्प्लीमेंट करता है आपके बिल्ड को। उसके भी ऊपर से कॉर्सर की पावर सप्लाई 10 साल की अनबिलीवेबल वारंटी के साथ आती है, तो वारंटी की चिंता करना तो आप बिल्कुल ही छोड़ दो। आई मीन 10 साल की वारंटी, यार कितना उखाड़ लोगे उसे, कितना ख़राब कर लोगे, कितना टाइम चाहिए तुम्हें उसे ख़राब करने के लिए। लो, पहली बात तो पावर सप्लाई ख़राब होती नहीं है, लेकिन फिर भी जस्ट इन केस किसी भी वजह से ये प्रॉब्लम आती है तो 10 साल की वारंटी आपको कवर करके रखेगी। बाय द वे, वारंटी कॉर्सर की तरफ से है, साइट पर जाकर वारंटी मत मांगने लग जाना। कॉर्सर की डेडिकेटेड सर्विस सेंटर पर आपको जाना पड़ेगा, वहीं पर जाकर आप वारंटी ले सकते हो। उसके अलावा कॉर्सर की RM सीरीज़ की खास बात यह भी है कि इसके अंदर 0 RPM फैन मोड है, मतलब कि जितनी पावर आपका सिस्टम ले रहा होगा उसी पावर के हिसाब से इसका फ़ैन घूमेगा, यानी कि ज़्यादा पावर मतलब ज़्यादा RPM पर, कम पावर तो कम RPM पर। लो और मीडियम यूजेज पर तो कभी कभी इसका फ़ैन घूमता भी नहीं है भाई, मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, तो मतलब सिस्टम आपका काफ़ी साइलेंट रहेगा, आवाज़ कम करेगा, जो कि मैं सही बता रहा हूँ, लेने के बाद ही एक्सपीरियंस करोगे। लेने से पहले ना जो मर्जी बोलते रहो कि साइलेंस का क्या करूँगा, आवाज़ ही तो है, चीज़ चलेगी तो आवाज़ तो करेगी ना, लेकिन भैया यूज़ करोगे तभी पता लगेगा। वो जो फील होती है ना, तुम मैक्स पावर पर खेल रहे हो, आग लगा रहे हो गेम में, सिस्टम में, और फैन चल ही नहीं रहा, और चल भी रहा है तो बहुत कम आवाज़ है, उसका वो अलग ही होता है। और मैंने ये चीज़ नोटिस की है, जब एकदम से साइलेंट PC एकदम से बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगता है ना, तो आपका ध्यान सबसे पहले उसमें जाता है और बहुत इरिटेट करती है वो चीज़, बहुत ज़्यादा। तो साइलेंट सिस्टम की बात बहुत ज़्यादा हो गई, मुद्दा ये है कि अच्छी है, बहुत अच्छी पावर सप्लाई है, ओवरकिल पावर सप्लाई है, इतनी पावर की शायद ज़रूरत भी ना पड़े, लेकिन फ्यूचर प्रूफ के हिसाब से ये वाली पावर सप्लाई हमने नो कॉम्प्रोमाइज़ बिल्ड में सिलेक्ट की है। हमारे बिल्ड की प्राइमरी स्टोरेज के लिए हमने चुनी है सैमसंग की 860 EVO 250 GB। बेहतरीन SSD है, और आपकी विंडोज़ डालने के लिए, ड्राइवर्स डालने के लिए, और अगर प्रोडक्शन में हो तो बाकी सारे सॉफ्टवेयर्स डालने के लिए आप इसी को यूज़ करोगे। सॉफ्टवेयर्स भी जल्दी लोड होंगे, विंडोज़ बूटअप भी जल्दी होगी। सेकेंडरी स्टोरेज के लिए हमने यूज़ की है सीगेट की बाराकूडा 1 TB। अगर आपको लगता है ये कम है तो इससे ज़्यादा की भी आप ले सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब मैंने इस बिल्ड में 250 GB की SSD यूज़ की है, लेकिन मैं पर्सनली आपको रेकमेंड करूंगा, अगर मुझसे पर्सनली पूछा जाए तो 120 GB की SSD भी काफ़ी होगी। और 120 GB की M.2 अगर आप SSD ले लेते हो तो वो आपको 2 या 2.5 या 3 हज़ार रुपये में मिल जाएगी, डिपेंडिंग ऑन कौन सी ब्रांड आप लेते हो। 120 GB मैं इसलिए रेकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि SSD में आप डालोगे क्या, अपनी विंडोज़, अपने सारे ड्राइवर्स, अपने सारे सॉफ्टवेयर्स अगर प्रोडक्शन में हो तो, वरना फिर बस स्टीम, ओरिजिन वगैरह ये सब डालोगे। गेम्स तो वैसे भी आप अपनी 1 TB की हार्ड डिस्क में ही डालने वाले हो, तो अगर प्रोडक्शन में हो तब भी आपकी SSD की मुश्किल से 60 से 70 GB जाएगी, बाकी की 50 GB आपके पास खाली पड़ी रहेगी इमरजेंसी केसेस के लिए। कुछ डालना है, कुछ डाउनलोड करना है तो C ड्राइव में ही डाउनलोड होता है, उसके बाद उसे उठा के D ड्राइव में डाल लो। थोड़ा सा अगर ऑर्गेनाइज्ड बनोगे तो आप पैसे भी बचा लोगे और किसी अच्छी जगह पर उस पैसे को लगा भी दोगे। लेकिन मेरे कई कलीग्स और मेरे सारे दोस्त यही बोलते हैं कि 250 GB तो मिनिमम चाहिए ही चाहिए, इस वजह से मैं 250 GB डाल रहा हूँ। लेकिन मेरी पर्सनल प्रेफरेंस हमेशा 120 GB की SSD ही है, या फिर पूरा का पूरा सिस्टम लो और 1 TB की SSD से बनाओ, ख़त्म करो। अब हम आ जाते हैं अपने बिल्ड के कैबिनेट पर। तो यार यहाँ पर थोड़ा सा माफ़ करना, यहाँ पर हम थोड़ी सी करेंगे बचत। मैंने इस बिल्ड के लिए चुना है कॉर्सर स्पेक 1 रेड।
सस्ता है लेकिन अच्छा कैबिनेट है, स्पेस भी काफ़ी है, आगे एक एलईडी फैन भी है जो कि आप जब चाहो चेंज कर सकते हो, सफिशेंट स्पेस है, और सही बताऊं तो इतना बुरा भी नहीं लगता अगर ढंग से बनाया जाए तो। हमारे ATX साइज़ के मदरबोर्ड को ये बहुत आसानी से अपने अंदर फिट कर लेगा, हमारी पावर सप्लाई भी बहुत आसानी से फिट हो जाएगी। ऑल इन ऑल बिल्ड सुंदर लगेगा। वेंटिलेशन बहुत अच्छी है कैबिनेट में, कूलिंग के लिए फैंस को सफिशेंट स्पेस मिलेगी, सफिशेंट एयर मिलेगी। और कॉर्सर के सारे ही कैबिनेट्स की एक खास बात है जो मैंने अपने पर्सनल यूज़ में देखी है। एक तो मुझे लगता है कि मैंने कॉर्सर की सारी चीज़ें पर्सनल यूज़ में देखी हुई हैं। तो खास बात यह है कि इसका जो टेम्पर्ड ग्लास है, या कॉर्सर के जितने भी कैबिनेट हैं उनका जो टेम्पर्ड ग्लास है वो स्क्रैच प्रूफ है। यानी कि मैं टेम्पर्ड ग्लास को अगर साफ करूं तो मेरे टेम्पर्ड ग्लास पर कम से कम स्क्रैचेस नहीं आएंगे। हथौड़ा मारोगे, उसकी बिल्कुल ही गलत ही दशा बनाए रखोगे तो बिल्कुल उस पर स्क्रैच पड़ेंगे, लेकिन अगर थोड़ा ढंग से रखोगे तो उस पर स्क्रैचेस नहीं पड़ते। दूसरी कंपनीज के जो कैबिनेट्स होते हैं उसके कैबिनेट के टेम्पर्ड ग्लास को जितनी बार साफ करोगे ना उतनी बार उस पर नए स्क्रैचेस दिखेंगे। अब वो जो स्क्रैचेस होते हैं ना तुम्हारी बिल्ड को खराब करते हैं। तुम किसी को लाओगे अपने घर बिल्ड दिखाने के लिए, अपने किसी दोस्त को भी दिखाने के लिए बुलाओगे ना, फिर तो वो भी तुम्हारे को गाली दे देगा, बोलेगा शर्म लज्जा बेच खाए हो का बे, क्योंकि 1 लाख रुपए का तूने PC बनवा लिया, उसका भी तो उससे ख्याल नहीं रखा जाता। तो कैबिनेट में हमेशा कॉर्सर का ही प्रेफर करता हूँ। कॉर्सर में कोई भी ले लो, अगर आपका बजट थोड़ा ऊपर का है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कॉर्सर का क्रिस्टल 460X। बहुत ऊपर का बजट है तो ही लेना, 10,000 रुपये का शायद कैबिनेट आता है लेकिन वर्थ इट है। बजट नहीं है तो स्पेक 1 या स्पेक 2 दोनों ही बहुत अच्छे कैबिनेट्स हैं, काफ़ी अच्छी स्पेस है जैसा कि मैंने बताया, और ऑल इन ऑल आपके बिल्ड को बैलेंस करेंगे और आपके बिल्ड को सुंदर भी दिखाएंगे। 2,000 से 2,500 रुपये के प्राइस के बीच में ये आपको किसी भी कंप्यूटर रिटेलर से मिल जाएगा। आपके एरिया पर डिपेंड करता है कि इसका प्राइस क्या होगा, लेकिन इससे कम या इससे ज़्यादा डेफिनेटली नहीं होगा। अभी PC की परफॉर्मेंस तो अच्छी कर ली, अपनी परफॉर्मेंस पर भी तो थोड़ा काम करोगे ना भाई। अब अपनी परफॉर्मेंस के लिए ज़रूरी होते हैं एक अच्छा कीबोर्ड और एक अच्छा माउस। तो सबसे पहले हम माउस को क्लियर कर देते हैं। मैंने यहाँ पर 2 तरीके की ऑडियंस के लिए माउस में 2 चॉइसेस रखी हैं। नंबर 1 तो लॉजिटेक का G102 प्रोडिजी, नंबर 2 लॉजिटेक का G402। दोनों ही अच्छे माउस हैं लेकिन आपके यूजेज पे डिपेंड करता है आपको क्या चाहिए। G102 FPS गेम्स के लिए बहुत अच्छा माउस है, एक्यूरेट सेंसर है इसमें, 8000 DPI तक ये जा सकता है, RGB लाइटिंग के साथ आता है, वायर्ड है, 6 बटन्स आते हैं जिनमें से कि 2 प्रोग्रामेबल हैं, 2 आपके लेफ्ट और राइट क्लिक का बटन है, एक आपका व्हील बटन है और एक आपका DPI चेंज करने के लिए गेम के बीच में बटन जो होता है वो है। माउस पैड पे फील दोनों ही माउस का सेम है क्योंकि सेम कंपनी है, सेम ही चीज़ बनाती है। सेंसर्स दोनों के सेम है, फ़र्क आता है बटन्स में। लॉजिटेक का G402 में 8 प्रोग्रामेबल बटन्स हैं, सेम सेंसर है, सेम बटन्स हैं, सेम सब कुछ है। फ़र्क बस इतना है, अगर आपको MMORPG गेम्स खेलनी है तो आप G402 चूज़ कीजिए क्योंकि इसके अंदर मैक्रो की ज़्यादा है, प्रोग्रामेबल की ज़्यादा है, ठीक है। उसके अलावा प्रोडक्शन में जाना है तो भी मैक्रो कीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। लेकिन अगर सिर्फ FPS गेमिंग ही तुम्हारा कॉन्सेंट्रेशन है, मैंने CSGO खेलनी है, मैंने एपेक्स खेलनी है, मैंने आई डोंट नो कोई भी बैटल रॉयल खेलनी है, तो G102 बहुत ही अच्छे प्राइस में, 1300 या 1200 के प्राइस में बहुत ही अच्छी चॉइस है। दूसरा G402 जिसका प्राइस है 2100 से 2200, वो MMORPG गेम्स जैसे कि Dota 2 या फिर प्रोडक्शन के लिए बहुत ही अच्छा माउस है। अब तुम्हारा यूसेज है, जैसा तुम्हारे को चाहिए हो वैसा माउस ले लो। तो अब हम आ जाते हैं कीबोर्ड पर। तो कीबोर्ड के लिए हमने चूज़ किया है लॉजिटेक का G213 प्रोडिजी। मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, RGB बैकलिट है, 16.7 मिलियन कलर सारे आप चूज़ कर सकते हो। उसका खुद का डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर है जिससे और भी कई फंक्शंस खुलते हैं, RGB कस्टमाइजेशन हो, चाहे ब्राइटनेस वगैरह हो। उसके अलावा खुद के मल्टीमीडिया बटन्स हैं, 6 मल्टीमीडिया बटन्स हैं, आवाज़ वगैरह तेज़ करने के लिए और आगे करने के लिए और पीछे करने के लिए गानों को, या स्टॉप या पॉज करने के लिए या प्ले करने के लिए। उसके अलावा इंटीग्रेटेड पाम रेस्ट भी है, 2 मिली सेकेंड्स का रिस्पॉन्स टाइम है इसका, यानी की दबाने के बाद
प्लेयर को चलने में 2 मिली सेकेंड्स लगेंगे, फ़र्क भी नहीं पड़ता, वैसे भी तुम्हें कुछ पता लगने वाला है नहीं। ब्रेडेड केबल है इसके अंदर, ना ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली है। ज़्यादा मोटी केबल भी जो होती है ना, केबल मैनेजमेंट के समय डूम हो जाता है। तो बिल्कुल परफेक्ट इसकी थिकनेस लगी मेरे को केबल की। विंडो लॉक की भी है इसी के अंदर, और ऑल इन ऑल फुल फंक्शन कीबोर्ड है। मैकेनिकल नहीं है, लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड जैसी फील ज़रूर देता है आपको। स्पिल प्रूफ भी है ये कीबोर्ड, तो हमारी जो बेकार आदतें होती हैं हम गेमर्स की, क्योंकि सुधरने वाले तो हम हैं नहीं, तो उन चीज़ों को ध्यान में रख के ये कीबोर्ड बनाया था लॉजिटेक ने शायद। तो काफ़ी फंक्शनल कीबोर्ड है, सबके लिए कुछ ना कुछ इस कीबोर्ड के अंदर है। एक और चीज़, इसमें RGB जोन्स हैं, इंडिविजुअल की अलग अलग प्रोग्रामेबल नहीं है। तो ये सोच के कीबोर्ड मत लेना कि तुम इंडिविजुअल की अलग अलग प्रोग्राम कर सकोगे। इतना ज़्यादा चाहिए तो कॉर्सेर पर जाओ, कॉर्सेर का K70 या K95 खरीदो। अच्छे कीबोर्ड्स हैं, लेकिन वही है 12,000 और 15,000 रुपये कीबोर्ड। चलो आगे बात नहीं करते। तो उन 5 जोन्स की आप अलग अलग लाइट कर सकते हो RGB की, लेकिन सिर्फ जोन्स की, इंडिविजुअल कीज़ पर नहीं कर सकते। RGB अगर फ़ैन नहीं हो ज़्यादा उसके, तो RGB को बंद भी कर सकते हो, उसकी ब्राइटनेस भी सेट कर सकते हो, पूरी तरीके से इसे कस्टमाइज़ कर सकते हो। और अगर इसका डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हो तो और भी कई फंक्शनैलिटी इसकी खुलती हैं। तो बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है और बहुत ही अच्छे प्राइस पॉइंट पर है। अगर आपको कीबोर्ड एर्गोनॉमिकली यूज़ करना पसंद है तो पैनल्स भी पीछे लगे हुए हैं, उसे थोड़ा सा ऊपर करके उठा के, जो पता नहीं लोग कैसे खेलते हैं, मेरे को प्राणी तो लगते नहीं है वो, लेकिन चलो सबकी अपनी अपनी पसंद, तो वो भी कर सकते हो। तो नंबर 1 रिकमेंडेशन यही कीबोर्ड होगा मेरी तरफ से। कीबोर्ड के बाद अब बारी आती है मॉनिटर की। देखो, मॉनिटर मैं इस बिल्ड में रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ज़रूरी नहीं है जो मॉनिटर मैं यहाँ पर रेकमेंड करूँ वो आपको जहाँ से आप खरीदने जा रहे हो या जहाँ आप रहते हो वहाँ पर अवेलेबल हो। मैं अमेज़ॉन से ढूंढ के कहीं पर भी लिंक दे सकता हूँ, लेकिन मैं सही बता रहा हूँ, अमेज़ॉन पर मिलने वाले मॉनिटर्स अच्छी डील नहीं है। 90% केसेस में वो अच्छी डील नहीं है। मॉनिटर हमेशा ऑफलाइन स्टोर से या MD कंप्यूटर जैसी किसी ढंग की और ऑथराइज्ड जगह से खरीदने चाहिए। वो आपको अच्छे प्राइस भी देंगे और अच्छी चीज़ भी देंगे। 15,000 रुपये मिनिमम आपके पास मॉनिटर के लिए बचे हुए हैं। 15,000 रुपये में आप बहुत ही एक अच्छा मॉनिटर ले सकते हो। IPS डिस्प्ले भी हो सकता है और कुछ कुछ केसेस में 144 हर्ट्ज भी हो सकता है। एंड हु डजंट लव फ्रेम्स। तो 15,000 रुपये ये रख दो अलग मॉनिटर के लिए। मॉनिटर खुद चूज़ कीजिए, खुद का दिमाग लगा लो थोड़ा सा, ठीक है? और कमेंट्स में बताओ कि आपने मॉनिटर कौन सा चूज़ किया, हमारे व्यूअर्स के लिए थोड़ी सी शायद चॉइस हो जाए। अगर ऑनलाइन खरीदा है तो लिंक छोड़ना मत भूलना। ऑफलाइन खरीदा है तो कहाँ से खरीदना ये बता देना। अपनी अपनी स्टेट में मदद हो जाएगी भाई लोग। हम नहीं मदद करेंगे एक दूसरे की तो कौन करेगा। अब देखो भाई, बिल्ड बना लिया, PC बना लिया, सब कुछ हो गया, सारी चीज़ें मैंने बता दी सिवाय मॉनिटर के। मॉनिटर तुम खुद ढूंढोगे, पहले ही बोल दिया। अब ना थोड़ी डिस्कशन के लिए रुक जाओ। काम की डिस्कशन है, बीच में अगर लगे नहीं सही है तो छोड़ देना। मैंने इस बिल्ड के अंदर 2600X प्रोसेसर रेकमेंड किया है। अच्छा प्रोसेसर है, नो डाउट बहुत अच्छा प्रोसेसर है, और आपके मोस्ट प्रोबेबली सारे के सारे नीड्स को वो पूरा कर देगा। लेकिन अगर तुम्हारे पास पैसा की पावर थोड़ी सी है और चीज़ को एक बारी लेकर ख़त्म कर देना चाहते हो कि भैया मैंने ये चीज़ बना ली और मैंने अब नहीं करना है, मैंने इसे नहीं छेड़ना है, और उसे थोड़ा सा और सुंदर भी बनाना चाहते हो, तो प्लीज़ मेरी बात मानो, 2700X पर आ जाओ। देखो, गालियाँ कम दो, मुझे पता है बहुत एंडिंग में जाकर मैं ये बात बोल रहा हूँ। 10,000 रुपये बढ़ेंगे तुम्हारे, मुझे पता है 10,000 रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, लेकिन वो वर्थ इट होगा। नंबर 1 तो 2 कोर्स और 4 थ्रेड्स तुम्हें ज़्यादा मिल जाती है, बेस क्लॉक और बूस्ट क्लॉक भी बढ़ता है, ऑल इन ऑल PC की पावर भी बढ़ती है। उसके अलावा अब तक तो तुम्हें पता लग ही चुका होगा मेरे अंदर RGB का थोड़ा सा कीड़ा है। और मानो ना मानो, शुरुआत में तुम जब बिल्ड बनाने जाओगे ना, कितना ही बोल लो RGB का मेरे को कुछ नहीं करना, मैं एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ। मैं 25 से 30 लोगों के कंप्यूटर बनवा चुका हूँ। हर कोई शुरुआत में आकर यही बोलता है। 25 से 30 में से 15-20 लोगों को मैंने मना लिया, RGB भाई शुरुआत में ही लगवा लो। बाकी के लोगों ने ना खुद आकर बोला है कि यार RGB स्ट्रिप्स का रेट बता, या इस कैबिनेट को मैं इंप्रूव कर सकता हूँ क्या, अब इसमें RGB मैं कैसे इंटीग्रेट करूँ, मुझे बस ये समझा।
क्योंकि आजकल इतने सुंदर सुंदर सिस्टम्स बनते हैं, इतने महंगे महंगे बनते हैं, उन्हें देख देख कर थोड़ा थोड़ा यार कीड़ा सबके अंदर जगता है। जब तुम पीसी बनवा लेते हो ना, वो खर्चे की शुरुआत होती है, खर्चे का अंत नहीं होता। तुम उसमें और चीज़ें ऐड कराना चाहते हो, उसे और अच्छा बनाना चाहते हो। मेरे एक्सपीरियंस में तो ऐसा ही हुआ है। तो बेसिक मुद्दा मेरा इस स्टोरी को शुरू करने का ये था कि उसका जो स्टॉक कूलर है 2700X का, उसके अंदर RGB है, यानी कि वो आपके मदरबोर्ड के ऑरा सिंक के साथ ऑटोमेटिकली खुद ही सिंक हो जाएगा। आपका सिस्टम बहुत सुंदर लगेगा। ब्यूटी एंड बीस्ट दोनों का कॉम्बिनेशन है वो प्रोसेसर। मैं हमेशा रेकमेंड करूंगा कि वो प्रोसेसर पर अपग्रेड कर लो। पैसे नहीं है तो नो प्रॉब्लम, 2600X बहुत अच्छा प्रोसेसर है। लेकिन अगर कर सकते हो, थोड़ा सा और दिमाग खा के, माँ बाप का थोड़ा सा मना के, थोड़ा सा रोके, कुछ भी करके अगर कर सकते हो तो 2700X ले लो। क्योंकि भाई एंडिंग में बस एक बात बोलूंगा, जब तुम पीसी बनवाने जाते हो ना, जिस चीज पर तुमने आज खर्चा नहीं किया है ना, कि ये चीज मेरे को जरूरत नहीं पड़ेगी या ये चीज मैं छोड़ देता हूं किसी भी वजह से, जिस चीज पर तुमने आज खर्चा नहीं किया ना जो तुम चाहते थे, और उससे सेकंड नंबर की चीज ले लिए, 5 से 6 महीने लिख के ले लो, मुझे इंस्टेंट रिग्रेट होगा कि यार मेरे को वो चीज ले लेनी चाहिए थी। और 10,000 और 5,000 और 2,000 और 15,000 की बात थी, मैंने 1.5 लाख रुपए खर्च किए थे। तो मैं हमेशा यही कहूंगा, एक बारी में बेस्ट से बेस्ट ले लो, दोबारा मौका शायद मिले ना मिले, खर्चा तुम फिर भी करोगे, मौका चाहे मिले ना मिले, मैं ये भी लिख के दे रहा हूं। तो 2700X ले लो अगर पैसे से स्ट्रांग हो तो भाई बस ये थी मेरी 1,20,000 रुपए की नो कॉम्प्रोमाइज बिल्ड। अगर 2700X लगवाते हो तो 1,30,000 की नो कॉम्प्रोमाइज बिल्ड। गालियां थोड़ी कम देना कमेंट्स में, तुम्हारा ही भाई हूँ यार, तुम्हारे फायदे के लिए बोल रहा हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब टू माई चैनल। अगर ऐसी ही और बिल्ड्स चाहिए कमेंट्स में लिखो, इसमें कुछ और सही चीज़ें हो सकती हैं क्या, अगर कुछ मैंने गलत बोला तो वो भी बताओ। क्रिटिसिज्म इज़ गुड, तुम इसे थोड़ा बेहतर बना सकते हो तो वो भी बताओ। एंड प्लीज़ लाइक द वीडियो, तुम्हारे लाइक्स और तुम्हारे सब्सक्राइब से थोड़ा यार काम आगे करने का मन करता है। एंड कीप ऑन गेमिंग।